तो दोस्तों अभी ना फेसबुक पर एक प्रॉब्लम चल रही है, जिसमें दोस्तों आप फेसबुक पर अपनी स्टोरी या किसी और की स्टोरी को देखते हो तो आपको वहाँ पर कोई भी साउंड सुनाई नहीं देता है, आपको वहाँ पर कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं देती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस प्रॉब्लम का सलूशन बताने वाला हूँ, इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देख लें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और उसके बाद आपको सर्च बार पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिखना है फेसबुक और ये लिखकर आपको यहाँ पर सर्च कर देना है। जैसे आप यहाँ पर ये लिख कर सर्च करेंगे तो आपके सामने फेसबुक ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पर ये चेक करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में यहाँ पर ये फेसबुक अपडेट तो नहीं मांग रहा है। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में यहाँ पर ये अपडेट मांग रहा है तो आपको अपडेट कर देना है और उसके बाद फिर आपको दोबारा से अपने फेसबुक ऐप के अंदर जाना है और आपको अपनी स्टोरी या किसी और की स्टोरी को चेक करना है कि वहाँ पर साउंड आ रहा है या फिर नहीं। तो दोस्तों अगर फिर भी आपके स्टोरी में साउंड नहीं आ रहा है, आपकी स्टोरी में आवाज़ नहीं आ रही है, तो अब आपको अपने फेसबुक पर थोड़ी देर के लिए लॉन्ग प्रेस करके रखना है और उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऐप इन्फो या आपके सामने कुछ इस तरह का आइकन बन के आएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज एंड चेस का, इस पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपको क्लियर स्टोरेज यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको डिलीट पर क्लिक कर देना है और फिर आपको क्लियर चेस यहाँ पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर क्लियर चेस कर देना है। तो दोस्तों जैसे आप इतना काम कर दोगे तो आपका जो फेसबुक अकाउंट है आपके फेसबुक से लॉग आउट हो जाएगा। तो दोस्तों अब आपको सबसे पहले फेसबुक को ओपन करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर अपना अकाउंट दोबारा से लॉगिन कर लेना है। तो दोस्तों चलिए मैं यहाँ पर अपना अकाउंट लॉगिन कर लेता हूँ। तो दोस्तों जैसे आप अपने अकाउंट को अपने फेसबुक में लॉगिन कर लोगे तो दोस्तों अब आपके सामने यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। दोस्तों अब आप यहाँ पर जैसे ही किसी की स्टोरी या अपनी स्टोरी आप चेक करोगे तो आपको वहाँ पर साउंड सुनाई देगा। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।